mean, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الحمد لله الله جل مجده کے فضل اور احسان سے ایک دو دن سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں مغفرت کا اور استغفار کا غفران کا پورا مطلب جتنا ہم اپنے تھوڑے سے علم سے جان سکتے ہیں کم از کم وہ جانیں تاکہ ہم صحیح طور پر استغفار کر سکیں صحیح طور پر مغفرت مانگ سکیں کیونکہ جیسا کہ میں نے عرض کی کہ ہم نے استغفار کو معافی کے معنی میں صرف لے لیا ہے وہ اس میں شامل ہے لیکن اس سے اور بھی بہت کچھ زیادہ اس میں شامل ہے معافی جو ہے وہ کہتے ہیں ترک کر دینا چھوڑ دینا لیکن مغفرت جو ہے اس میں اور بھی کچھ بہت کچھ زیادہ ہے تو جیسا میں نے عرض کی کہ یہ عربی میں اس معنی میں زیادہ تر استعمال ہوتا ہے لغوی طور پر کسی چیز کو چھپا دینا کسی چیز کو کور کر لینا یہ زرہ کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ وہ انسان کے جسم کو محفوظ رکھتی ہے یہ پردے کے لیے استعمال ہوتا ہے عورت کا جو دوپٹہ یا چادر ہوتی ہے جس کو سر جس سے وہ سر وہ عزت والا لباس پہنتی ہے تو اس سر ڈھانپنے کو یعنی اپنے سر کو ڈھانپنے کے لیے جو چادر کپڑا اس کو بھی یعنی یہ مغفرت غفرہ سے ہی نکلا ہوا لفظ ہے جو استعمال ہوتا ہے چھپانے کے لیے حفاظت کے لیے تو اب جب ہم اللہ جل مجدہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں مغفرت تو میں نے عرض کی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث شریف میں یہ ارشاد فرمایا اور اس کو استغفار کو بیان فرمایا اور فرمایا کہ سب سے بہتر استغفار بلکہ سید الاستغفار فرمایا کہ جس طرح جمعہ سارے دنوں کا سردار ہے رمضان کا مہینہ مہینوں کا سردار ہے حضور علیہ السلام سید الانبیاء ہیں جبریل علیہ السلام سید الملائکہ ہیں تو فرمایا کہ جو سید الاستغفار استغفار کا جو سردار ہے اللہ سے مغفرت مانگنے کا وہ یہ ہے یعنی وہ الفاظ آپ نے بیان فرما دیے اس میں اس کو امام بخاری نے بھی روایت کیا اور بھی محدثین نے روایت کیا اپنی اپنی کتابوں میں لکھا کہ بہترین استغفار سب سے یہ ہے تو اس سے بھی ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ استغفار سے کیا مراد ہے تو میں نے پچھلی مرتبہ بھی عرض کی تھی آپ کو یاد ہوگا کہ یہ استغفار جو ہے
ये माजी पर यानी जो वक्त गुजर गया है के लिए भी और अब के जमाने के लिए भी और मुस्तकबिल जो आने वाला वक्त है उसके लिए भी ये इस्तेमाल उसके लिए भी मांगी जाती है मगफरत। यहां तक कि हमने तो उसको सिर्फ माफी इस दुनिया तक महदूद कर लिया। कुरान मजीद में तो आता है रब्बना अतमिम लना नूरना वग़फिर लना के क्यामत वाले दिन भी जो मोमिनीन है मुत्तकीन है माफी के बाद बख्शिश के बाद भी अल्लाह से मग़फ़रत तलब करेंगे। इसी तरह जो है ये भी एक आयत में बयान है जन्नत में भी मग़फ़रत का जिक्र और तलब वहां भी होगी। और जैसा कि हम जानते हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम भी मग़फ़रत मांगते हैं तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं कि गुनाहों से माफी मांगना भाई, क्योंकि जिस जब इस माना में महदूद कर लिया इसलिए फिर सवाल पैदा हुआ कि भाई हम नबी अलैहिस्सलाम या दूसरे नबी इस्तग़फार क्यों करते हैं, वो तो गुनाहों से मासूम है। तो इससे और भी आगे भी की चीज़ें भी और कुछ चीज़ें शामिल हैं जिसको वो तलब करते हैं जो गुनाह नहीं होती। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो सैयदुल इस्तग़फार तालीम किया उसमें आपने ये अल्फाज इन अल्फाज में बयान फरमाया अल्लाहुम्मा अंता रब्बी के इस्तग़फार में ये शामिल है। इस्तग़फार यहां से शुरू हो रहा है। अब ये इस्तग़फार सैयदुल इस्तग़फार अब देखें इसमें नबी अलैहि सलातु वस्सलाम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम इस्तग़फार का सबसे आला तरीका उसका जो इस्तग़फार का जो सरदार है वो बयान फरमा रहे हैं। वो फरमाया अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي ابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت। يعني استغفار میں یہ چیز شامل ہے کہ جیسے پہلے الفاظ میں کہ اللهم انت ربي ऐ मेरे अल्लाह तूने मुझे पैदा किया और तू ने ही मुझे पाला और पाल रहा है और पालता रहेगा और कायम रखेगा। ये जैसा कि मैंने अर्ज किया कि दूसरे इस्तग़फार में जो छोटा इस्तग़फार है जो सैयदुल इस्तग़फार नहीं लेकिन छोटा इस्तग़फार उसमें भी है अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हू अल हय्युल कय्यूम। तो वहां भी दो नाम अब देखे ना इस्तग़फार की दुआ है तो कोई वजह होगी कि हुजूर अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के करोड़ों अरबों खरबों नामों में से सिर्फ दो नाम जो है उनका तज़किरा कर रहे हैं तो उसका बड़ा ताल्लुक होगा उससे हई और कयूम। हई उसको कहते हैं उस जात को जो खुद जिंदा है और जिससे सबको जिंदगी हासिल है और जिसकी वजह से सब जिंदा है और जो जिंदगी का सरचश्मा है मस्तर है उसी से जिंदगी सबको जो है वो हासिल है पैदा उसने किया है। तो ये चीज जो है ये बंदा गोया अल्लाह जल्ल मजदू से जब इस्तग़फार कर रहा है तो ये कह रहा है या रब्बल आलमीन तूने हमें पैदा फरमाया तूने ही हमें ये जिंदगी अनायत फरमाई तो अब
बंदा जो है ये कह रहा है कि मैं तेरी ही इबादत करता हूं, के इबादत के सिर्फ तू ही लायक है, और कय्यूम उस जात को कहते हैं जो खुद अपनी ताकत से कायम हो, जो जिसकी वजह से सब कायम हो, जिसकी वजह से सब को अब भी तसलसल के साथ मदद हासिल हो रही है, और जो मदद का मस्दर हो कायम रहने का। तो ये जो नाम है ये जो कय्यूम है, ये गोया ये इशारा कर रहा है कि अब कायम रहने के लिए किसी चीज पर तो तुम उसी हस्ती से फिर मदद तलब करो। गोया अल हय्यू इय्या का नअबुदु है, अल कय्यूम व इय्या का नस्ताईन, ये इय्या का नअबुदु, ये वो पीछे जो बयान हो गया जो अल्लाह ने पैदा किया ये सारा उसका नतीजा है। वह इया का नस्ताईन के वो जो जात खुद कायम है, कायम रखे हुए है सबको, तो उसे तो यहां भी अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत, पहले बता के या रब्बल आलमीन तू मेरा रब, पैदा भी करने वाला और मदद भी देने वाला। तो जो अस्तफार में ये शामिल है, बंदा गोया ये कह रहा है अल्लाह पाक से, मदद तलब कर रहा है अल्लाह पाक से, ताकत तलब कर रहा है अल्लाह पाक से। वो किसके बारे में वो मैं आपको अर्ज करता हूं, आगे आएगा। ला इलाहा इल्ला अंत खलकतनी, कि अल्लाह ही ने या अल्लाह तू ने मुझे पैदा किया, वह अना अब्दुक और मैं तेरा बंदा हूं। तो इस्तिग़फ़ार में बंदा अपनी बंदगी का इकरार करता है कि मैं बंदा हूं, तूने मुझे पैदा किया, तू हय है, अय्यूम है, रब है। ये इस्तिग़फ़ार जब बंदा मांग रहा है, ये चीज बंदे के जहन में होनी चाहिए कि मैं उसका बंदा हूं, तो वो अपने बंदों की मदद फरमाता है। वह अना अला अहदी का वादी का और मस्ततअतु, और मैं अपनी ताकत बकदरे ताकत बकदरे इस्तेतात, अपनी इस्तेतात जितनी मुझ में सलाहियत ताकत है, तेरे अहद पर भी और वादे पर भी कायम हूं। तेरे अहद पर भी और वादे पर भी कायम हूं, मैंने जो वादा अहद किया, जो वादा किया उस पे कायम हूं। तो इस्तफार में तो ये चीज, इस्तफार तो तब मुकम्मल होता है कि बंदा जो कुछ वो वादा किया है उस पे अब कायम हो अपनी सलाहियत के मुताबिक। अगर वो अपनी ताकत अपनी कुव्वत अपना इरादा इस्तेमाल नहीं कर रहा, वो अपना दिमाग नहीं इस्तेमाल कर रहा, यानी नाफरमानी से अल्लाह के अजाब से बचने के लिए, तो वो इस्तग़फ़ार ठीक नहीं है। वो किस किस्म का इस्तग़फ़ार है फिर? वो तो फिर जबानी कलामी है, जिसको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किसी से सुना, वो इसी तरह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। तो आपने फरमाया कि ये झूठू का इस्तग़फ़ार है जब तक कि शर्तें ना पाई जाए उसमें। तो यही हाल जो है हमारा, हम समझते हैं कि सिर्फ जो है वो लफ्ज जो है वो कहेंगे और जो है वो मामला जो है वो ठीक होने वाला है। नहीं, ये एक पूरा अमल है, एक पूरे सोच के साथ भी तल्लक रखता है इस्तग़फ़ार, जुबान के साथ भी रखता है, जिस्म के साथ भी रखता है, दिल के साथ भी रखता है, दिमाग के साथ भी रखता है और नफ्स के साथ भी रखता है। तो
तो ये सारी चीजें जब इसमें शामिल हो, जैसे हम रिज्क मांगते हैं अल्लाह पाक से, या अल्लाह रिज्क अता फरमाना, तो फिर रिज्क हासिल करने के लिए फिर वही बैठे रहते हैं, या अपने दिमाग को भी लड़ाते हैं कि कौन सा कारोबार करें, कौन सा काम करें, अपने हाथ पांव से जाके मुलाजमत तलाश करते हैं, मुलाजमत करते हैं, हाथों से काम करते हैं, आंखों को इस्तेमाल करते हैं, जुबान को इस्तेमाल करते हैं, काम करते हुए जो हमारी ड्यूटी है, अपने नफ्स को भी इस्तेमाल करते हैं ये, और उसको कुर्बान करते हैं उसकी ख्वाहिशात रिज्क हासिल करने के लिए, अपने दिल को भी इस्तेमाल करते हैं, और रूह तो हमारी वैसे ही उधर है, जिंदा है तो हम उधर है, तो तब जाके फिर वो फिर भी रिस्क जो है किसी को मिलता है थोड़ा है, किसी को ज्यादा, किसी को बहुत मिल गया, देखते हैं कोई लखपति, कोई करोड़पति, कोई अरब, कोई खरबपति, कोई बुके बेचारे कोशिश के बाद, और इस मामले में जो है इस्तग़फार में भी वो एक खजाना चाहता है, अल्लाह की रजा मांग रहा है, अल्लाह की रजा मांग रहा है, मगफरत मांग रहा है, मदद मांग रहा है, सत्तारी मांग रहा है, माफी भी मांग रहा है, बहुत सारी चीजें जब मांग रहा है तो इस्तग़फार में तो सारी ये मदद, नेकी की तौफीक भी मांग रहा है, गुनाहों के असरात को खत्म होने का भी वो मांग रहा है, बरकत भी मांग रहा है, तो इसके बारे में सिर्फ यही है कि वो सिर्फ जुबानी कलामी कहेगा, तो जुबान तो एक उज्व हो गया, आंख का भी इस्तग़फार है, दिमाग का भी इस्तग़फार है, दिल का भी इस्तग़फार है। तो यहां जो बंदा ये जो सैयदुल इस्तग़फार है, आज हम इसकी तशरीह कर रहे हैं कि जो नबी अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाया, फरमाया हम इसको जुबानी एक मंत्र जंतर की तरह, एक तोते की तरह ना पढ़े, अल्लाह मानता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलकतनी अबना अब्दुका वा अला अहदिका वा वादिका मस्तता, वहां बंदा कह रहा है या अल्लाह मैं तेरे अहद पर भी और तेरे वादे पर भी अपनी सलाहियत के मुताबिक कायम, तब जाके वो इस्तग़फार और सैयदुल इस्तग़फार बनता है कि बंदा अपने जो हिस्सा है वो उसमें डाले, वरना तो ऐसे है जैसे अजान के वक्त बंदे को मस्जिद में बुलाया जाता है तो बंदा अजान का जवाब तो दे दे हय्या अलस्सलाह हय्या अलफलाह, वो मस्जिद जाए ना, नमाज की तरफ जाएगा, नमाज पढ़े ही ना, तो जब वो नमाज नहीं पढ़ रहा, नमाज की तरफ नहीं जा रहा, तो उसका जो है वो अजान देना, वो नमाज ना पढ़ना, सुना है आपने कहीं मुअज्जिन माशाल्लाह पढ़ते हैं नमाज, लेकिन मुअज्जिन जो अजान दे के, अजान दे के नमाज ना पढ़ना, उसको फिर आप सिर्फ अजान ही क्या क्या फायदा देगी, तो अजान तो ऐलान था नमाज का, अब इसको चाहिए कि जुबान से इसने अजान बुला लिया है या हय्या अलस्सलाह हय्या अलफलाह कह लिया है, तो अब जो है जिस्म को भी इस्तेमाल करे, दिमाग को भी, दिल को भी, नफ्स को भी, सब कुछ लेके अल्लाह की बारगाह में खड़ा हो, तो वो नमाज है। इसी तरह इस्तग़फार है, इस्तग़फार है कि इस्तग़फार में क्या बंदा मांग रहा है कि वो अभी आगे आ रहा है, वो क्या मांग रहा है, पहले तो वो अल्लाह पाक को ये दिल में दिमाग में बसाए कि अल्लाह पाक मेरा रब है, उसी ने मुझे देना है, उसी ने मुझे मेरी मदद करनी है और मुझे मेरी नुसरत करनी है, वो कय्यूम है, वो हई है, और मैं वाना अला, मैं क्योंकि उसका बंदा हूँ, वाना अला अहदी का, मैं उस अपनी हसीयत के मुताबिक अहद पर भी और उसके वादे पर भी कायम हूं। अब हमें यही नहीं पता भी अहद क्या है, वादा क्या है, इसमें फर्क क्या है, हमें तो एक ही चीज समझे हुए हैं, अहद कर लिया, वादा कर लिया, लेकिन यहां नबी अलैहिस्सलाम ने दो लफ्ज इस्तेमाल किए, वह अना अला अहदी का वह वादी का, ऐ मेरे रब तेरे अहद पर भी और तेरे वादे पर भी, तेरे अहद पर भी और वादे पर भी मैं अपनी हसीयत के मुताबिक कायम हूं।
तो अहद में, ये उर्दू में भी लफ्ज इस्तेमाल होता है, अहद में और वादे में क्या फर्क है? क्योंकि एक ही बात का तो तज़करा नहीं यहां हो रहा। तो ये सैयदुल इस्तिग़फ़ार में भाई मग़फ़रत मांगने में, अच्छे तरीके से मग़फ़रत मांगने में, कि भाई ये है कि बंदा अपनी हसीयत के मुताबिक उस अहद पर भी जो अल्लाह का अहद है और अल्लाह का जो वादा है, अल्लाह से जो वादा किया और अहद किया, उस पर अपनी हसीयत के मुताबिक कायम हो, ताकि जो हसीयत फिर बंदे में नहीं है, जो ताकत बंदे में नहीं है, जहां बंदे की इस्तेतात नहीं है, तो अल्लाह पाक फिर उस कमी को पूरी कर देता है। अल्लाह जल्ल मजदहू उस कमी को पूरी करता है, वो वादे में जो कमी, जो इस वो अहद में जो कमी बंदे ने कर लिया अपनी हसीयत के मुताबिक, अब बंदा बंदा है, रब रब है, तो वो रब रहमान है, रहीम है, हई है, कयूम है, तो वो फिर कमी पूरी करता है बंदे की। लेकिन बंदा ही जो है वो वादे पर ही कायम ना हो, अहद पर ही, तो अहद और वादा, अहद करना और वादा करना, इसमें क्या फर्क है? अहद और वादे में क्या फर्क है? ये दोनों में फर्क क्या है? अहद वो होता है जो दो शख्सियतों के दरमियान हो, दो बंदों के दरमियान हो, या दो जातों के दरमियान हो, यानी जिसमें दो, कि भाई एक कुछ कह रहा हो कि भाई मुझसे वादा कर लो, ये अहद कर लो, मैं ऐसे करना ऐसे ना करना, दूसरा कहे जी मैंने कबूल कर लिया। जब दोनों के दरमियान हो, दोनों ने कर लिया, उसको अहद कहते हैं। और जब सिर्फ एक कर ले कि मैं तुमसे वादा करता हूं मैं तुम्हें ये दूंगा, तो ये तो सिर्फ एक ने किया, इसको फिर वादा कहेंगे। और अगर दोनों कर ले कि मैं तुम्हें ये दूंगा तुम मुझे ये देना, उसको अहद कहते हैं। तो वो अहद कौन सा है और वादा कौन सा है अल्लाह का, जो अल्लाह से बंदे ने किया हुआ है? अहद तो वो है, उसमें एक अहद वो है कुरान मजीद में तज़करा जिसका आता है, जो अल्लाह पाक ने फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा पैदा करने वाला और तुम्हें जिंदा रखने वाला आने वाला नहीं? मतलब ये था कि अब दुनिया में जाके भी मैं ही तुझे पालूंगा, मैं ही तुम्हें सब कुछ दूंगा। तो बंदू ने कहा, सब ने आलू बला शहीदना, ऐ मेरे रब बेशक तू ही हमारा रब है, शहीदना हम इस पर गवाह है, हम इस पर शाहिद है। तो ये इसको इसीलिए कहते हैं अहद अलस्त, भाई अलस्त में जो अहद लिया गया, बंदू ने आगे जवाब दे दिया, हमने जवाब, अब ये दोनों तरफ से हो गया कि अल्लाह पाक हमें ये देगा, हम जो है ये करेंगे। अल्लाह पाक को तो जरूरत नहीं, लेकिन हम भाई ये करेंगे, अल्लाह की इताअत करेंगे। फिर अहद लिया अल्लाह पाक ने, अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदु शैतान, क्या आदम की औलाद, क्या हमने अहद नहीं लिया था तुमसे? ये भी अहद कि अल्लाह भाई शैतान की पूजा, हमने कहा नहीं अल्लाह तेरी ही इबादत करेंगे, शैतान की पूजा किसी की और की इबादत नहीं करेंगे। क्या अहद ये नहीं लिया था कि नबी अलैहिस्सलाम की इताअत का, अंबिया की इताअत का? ये तो अहद हो गया कि जो दो तरफा, यानी अल्लाह पाक ने लिया बंदू से, बंदू ने भी माना, ये आलमे अरवाह की बात। वो दुनिया में भी फिर अहद हो सकता है, यानी जो दो बंदू। और वादा क्या है? वादा, वादा एक तरफ, वादा क्या किया हमने? कलमा पढ़ के
ला इलाहा इल्लल्लाह हमने वादा कर लिया गोया कि या अल्लाह तेरे ही हैं, तेरे ही बंदे हैं, तू ही माबूद है, तू ही मकसूद है, तेरी रजा ही हमारा जो है सबसे बड़ी तरजीह होगी, तेरी ही बंदगी होगी, ये हमने वादा कर लिया। क्योंकि यहां जब दुनिया में आए तो हमारा अल्लाह पाक से तो हम कलामी नहीं हुई, यानी दो तरफा कम्युनिकेशन तो नहीं है, ये हमने फिर वादा कर लिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर के वादा कर लिया कि हुजूर अलैहिस्सलाम को ही हम अल्लाह का रसूल मानते हैं और आप ही की अब मानेंगे, आप ही की इताअत करेंगे, आपके पीछे ही चलेंगे और आपके तरीका है जिंदगी ही अपनाएंगे, तमाम मामलात में आप अलैहिस्सलाम की इताअत करेंगे, तो हम गुनाह नहीं करेंगे, हम नेकी करेंगे, कोशिश करेंगे गुनाह से बचने की, जो भी यानी वादा किया। तो इसी तरह ये जो बैत होती है, बैत वो बैत भी अहद होता है, वादा नहीं होता, अहद होता है कि दोनों की तरफ से होता है कि मुर्शिद और शेख और उस्ताद ये वादा करता है कि मैं तेरी रहनुमाई करूंगा अल्लाह की राह की तरफ, और वो जो है वो वादा करता है, वादे से मुराद मैं वो ले रहा हूं भाई, बात करता है, यानी जब दोनों तरफ से वादा हो गया उसको फिर अहद कहेंगे, एक तरफ से वादा है तो वादा आदर। तो जो चलने वाला है वो कहता है मैं आपकी बात पे चलूंगा, मैंने अपने नफ्स हर चीज आपके हवाले की, आप इसको इसका तसर्रुफ करें और मुझे खुदा तक पहुंचाएं, और वो है कि मैं इस बैत भी अहद होता है। अब अगर उस्ताद शेख नहीं रहनुमाई कर रहा तो वो भी मुजरिम है, और अगर वो मुरीद और सालिक नहीं चल रहा वो हकूक में तो वो भी मुजरिम है, क्योंकि अब ये दोनों तरफ से हैं। तो बैत करने वाले को सोचना चाहिए कि मैं जिसकी कर रहा हूं क्या वो वाकईतन मुझे वो उधर ही पहुंचाएगा, और पहुंचा रहा है, वो अपना वादा पूरा कर रहा है, जब राबता ही नहीं बार दफा अल्लाह की राह का तज़करा ही नहीं तो क्या। तो ये दूसरी चीज जो बंदा ये सैयद अल इस्तिग़फ़ार में वाना अला अहदी का वा वादी का मस्ततात या रब्बल आलमीन, अपनी हसीयत इस्तेतात के मुताबिक मैं उस अहद पर भी कायम हूं और वादे पर। तो बंदा सोचे वाकई ये होता है इस्तिग़फ़ार कि अल्लाह से मदद बंदा तलब कर रहा है और अपना बता रहा है कि मैं तो जो कर सकता हूं या रब्बल आलमीन मैं कर रहा हूं, मैं करूंगा। फिर वो क्या कहता है आऊज़ु बिका मिन शर्री मा सनअतु, ये है इस्तिग़फ़ार का, ये भी शामिल इसमें, ऐ अल्लाह तेरी पनाह चाहता हूं, यही इस्तिग़फ़ार का मैंने आपको बताया था भाई, गफ़र का माना छुपा देना, कि वो जो बुरे अमाल बंदे ने कर लिए हैं, बुरे अमाल कर लिए, गंदे अमाल कर लिए, उनसे तो ये माफी मांग रहा है, चलो छोड़ दिया गया भाई ठीक है छोड़ दो इसको, लेकिन उसके जो असरात फिर इस पे आएंगे, नहूसत इस पर आएगी, जो इसे अंदर नुकसान कर दे, दिल डैमेज हो गया कि जहर खा लिया तो जहर तो चलो रोक लिया अब नहीं खा रहा बंदा, लेकिन वो जहर ने जो नुकसान कर दिया या 6 महीने बाद वो नुकसान करेगा उसका क्या बनेगा, वो तो बंदे को जो है फिर भी बुरे असरात मुरतब हो सकते हैं, बंदे पर नहुसत आ सकती है। तो बंदा ये कह रहा है आऊज़ु बिका मिन शर्री मा सनअतु, कि ऐ मेरे रब तेरी पनाह चाहता हूं, तेरी हिफाजत, यही इस्तिग़फ़ार और यानी गफर का मतलब है कि हिफाजत चाहना, तेरी किस से, मिन शर्री मा सनअतु, जो मैंने किया हुआ है, जो मैंने गलत काम किए हुए हैं, जो मैंने बुराई की है, उसकी बुराई उसके शर से, उसका जो शर है उसके जो असरात है
उसके जो बुरे असरात है वो, ताकि मुझे मेरी मौजूदा जिंदगी और मेरी बाद की जिंदगी उस पे जो है वो असर अंदाज ना हो। क्योंकि कई लोग जो है मसलन जुल्म कर बैठे, अपने पर कर बैठे, किसी पर कर बैठे, तो अब जो है वो नहुसत उन पर उस गुनाह की वो लटकती रहती है उनके रिज्क में, उनकी जिंदगी में। तो ये बंदा कह रहा है यानी अल्लाह से मदद तलब कर रहा है, अल्लाह मैं तो कायम वादे, अब तू जो मैंने कर लिया है उससे मेरी उसके शर से, आउज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु, उससे जो है वो मेरी हिफाजत फरमा। अबू लका बि निअमतिका अलै, फिर इस्तफार में ये चीज शामिल है कि तेरी मुझ पर जो नेमतें हैं उनका मैं इकरार करता हूं, यानी शुक्र गुजार बने, यानी अल्लाह पाक ने जो नेमतें की हुई बंदे पर जो कर रहा है, अबूल उनको माने, हजारों लाखों करोड़ों नेमतें। लेकिन एक बंदा गुनाह करता है, आज इससे बंदा माफी मांग रहा है, इस्तगफार तलब कर रहा है, तो फौरन सजा ना देना ये भी अल्लाह पाक की एक नेमत है। उसमें देर करना, अजाब में देर करना, मौका देना, तो वो तो उसके मुतलका नेमत है, और तरह तरह की हजारों लाखों नेमतें। तो इस्तगफार वाले को चाहिए वो इस वो नेमत हो, अल्लाह ने मुझे जिंदगी दिया है, मुझे वक्त दिया हुआ है, मुझे ये जमीन पर मैं जिंदा हूँ, मैं अभी आलम दुनिया में हूँ, बरजख में नहीं हूँ, मुझे मौका, फिर जो है रिज्क है, फिर ये, तो अल्लाह पाक की नेमतों को जो है वो सोचे और मजीद जो है वो अपना तलब कर रहा है वो अल्लाह पाक से। अबू लका बि निअमति कलि अबू उ बि ज़म्बी, और अपने गुनाहों को अपनी गलतियों को माने, इकरार करे, जस्टिफाई ना करे, उनको जो है उनके लिए उजर पेश ना करे, ये हो गया वो हो गया, बल्कि फरमाया ये करो, फ़ाग़फिर ली फ़इन्नहु ला यग़फिरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंता, फिर अल्लाह पाक से गोया बंदा ये अर्ज कर रहा है कि यार रब्बल आलमीन, कोई अब ये जितने मेरे गुनाह हैं अब इनके शर से जो मैंने कर लिया, इनके बुरे असरात से जो है वो मेरी हिफाजत फरमा, कि ये मौजूदा जिंदगी पर भी ये मेरे असर अंदाज ना हो। आउज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु, यही तो उसने कहा कि जो बुरा किया शर और जो अल्लाह ने इनामात किए उन पर जो है वो इकरार करे। क्यों? फ़इन्नहु ला यग़फिरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंता, क्योंकि कोई भी मग़फ़रत नहीं कर सकता सिवाय तेरी जात के। तो मग़फ़रत में फिर क्या क्या अब शामिल हुआ, यानी पिछले गुनाहों को मिटाना, और इसमें यह भी चीज शामिल है कि बंदा कह रहा है कि मैंने तो अपनी हसीयत के मुताबिक कायम हूं, दायम हूं या रब्बल आलमीन, अपने वादे और अहद पर, जो अहद लस्त में किया, जो दुनिया में आके किया, यही सैयदुल इस्तिगफार, ये जो बुखारी शरीफ में आई बयान है, वादे का मतलब। अब मुस्तकबिल में गुनाहों से बचने के लिए मैं तुझसे मदद तलब, ये इस्तिगफार में ये शामिल है। जब बंदा कहता है अस्तगफिरुल्लाह, मुस्तकबिल में गुनाहों से बचने के लिए ये मदद मांगना भी, इसमें यह भी शामिल है कि नेक अमाल की तौफीक मांगना, नेक अमाल की तौफीक मांगना इसमें शामिल है। तो जब मैं कहता हूं अस्तगफिरुल्लाह, सिर्फ ये नहीं कह रहा माफी, वो तो एक चीज होगी, मैं ये भी कह रहा हूं या रब्बल आलमीन मेरे गुनाहों को मिटा दे, मेरे गुनाहों के बुरे असरात खत्म कर दे, अब जो मेरे दिल में जो कायम हो चुके, मेरे जो दिमाग में जो गुनाहों ने उस नुकसान पहुंचा दिया, उन नुकसानात को भी खत्म कर दे,
मेरे जो ये नफ्स का रुझान है, अमारा तुम बिस्सू है, ये जो इसका जो झुकाव है बुराई की तरफ, या रब उसको दबा दे, उसको ख़त्म कर दे। मेरी ख्वाहिश नफ्स और जितनी मेरे अंदर चीज़ें, मेरी सोचें गंदगी की तरफ, बुराई की तरफ जो मेरे रुझानात हैं, उनको ख़त्म कर दे। और नेक अमाल में और अच्छे अमाल में आगे बढ़ने में मेरी मदद फरमा, और मौजूदा ज़िंदगी में, मौजूदा ज़िंदगी जो अब मैं गुजार रहा हूँ, इसमें सुकून नसीब फरमा, इसमें इत्मीनान नसीब फरमा, और मैं जो गुनाहों से बचा हूँ उनसे मुझे बचाए रख, मेरी हिफाजत फरमा। और ये यानी ये चीज़ें बंदा कर रहे हैं इस दफ़ा, और इसमें कुछ और चीज़ें शामिल हैं जिसमें फिर इनका तज़करा करेंगे। तो जब इस तरह बंदा मांगता है कि उसका फिर ये ज़हन बदल जाता है, मैं सिर्फ माफ़ी नहीं, मैं मदद तलब कर रहा हूँ अल्लाह जल्ल मजदहू से, जो मदद करना चाहता है, जो हई है, कयूम है, जो मेरे सारे वो जो बुरे असरात है वो मिटा सकता है, अब पर जो नहुसते हैं अब की ज़िंदगी पर मैं जिनको भुगत रहा हूँ वो ख़त्म कर सकता है, मेरे नेक अमाल की तौफीक यानी असबाब मुहैया करे कर सकता करेगा, और मुस्तकबिल में मुझे जो फ्यूचर है मेरा वो गुनाहों से मुझे जो है वो बचाए। ये सारी चीज़ें इस्तग़फार से वो तलब कर रहे हैं। कुछ थोड़ा सा हिस्सा रह गया, वो बाद में इंशाल्लाह कर लेंगे। अब अगर किसी ने कोई बात पूछनी है, कोई सवाल करना है तो वो कर ले। अल्लाह जल्ल मजदहू आपको जज़ाए खैर नसीब फरमाए। सवाल करने तक बुला लाओ। किसी ने ये सवाल भी किया हुआ है कि कभी कभी ना चाहते हुए भी किसी के लिए दिल में हसद आए तो उससे कैसे बचा जाए। बात यह है कि देखिए, हसद की जद दो किस्में हैं। एक तो हसद जो है, कहते हैं कि किसी के पास कोई नेमत है, आप में ये चीज़ आती है कि इसको क्यों मिल गई, फिर उसमें ये है कि इससे वो ख़त्म हो जाए और वो मुझे मिल गई। तीन चीज़ें हो गई, उसको क्यों मिली, अच्छा उसके बाद उससे ख़त्म हो जाना, और तीसरा जो है मुझे मिल जाना। तो सोचने की बात यह है कि देखिए ये कितना बड़ा जुर्म है कि उसको क्यों मिली, ये किसने दी, ये अल्लाह पाक ने दी। ये अल्लाह पाक पर गोया इतराज़ है कि अल्लाह पाक ने तकसीम जो है वो जो की है, जो दिया है, वो ये इसका हक नहीं बनता था भाई मैं ज्यादा जानता हूँ या जानती हूँ। ये कितना बड़ा जुर्म है, ये तो कुफर के करीब पहुंच जाएगा अगर बंदा इस पे जो है वो मुसर होगा। तो इस पर तो कभी भी ना अपनी कमी को तय सोचे कि भाई मैं नहीं जानता, ये इसका जो मिल रहा है वही उसका वो हक है। दूसरा कि उससे ख़त्म हो जाए, ये भी शर है भैया, मैं क्यों चाहूँ किसी से ख़त्म हो, मुझे क्या फ़ायदा होगा। तीसरा है कि उससे ख़त्म होकर मुझे मिल जाए,
तो इसमें जो तीसरा हिस्सा है कि मुझे मिल जाए, इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन अल्लाह पाक के खजानों में क्या कमी है कि भाई भाई जरूर उससे लेकर ही आपको देनी है। मसलन उसके पास गाड़ी है, उसके पास बच्चा है, तो उसका बच्चा आपको देना है क्योंकि बच्चे खत्म हो गए हैं, गाड़ियां खत्म हो गई हैं, कि उसी की गाड़ी आपको, क्योंकि अल्लाह पाक के खजाने लामहदूद है। तो ये जो किसी की नेमत को देख के अच्छा लगना अच्छी बात है, और खुद चाहना कि मुझे मिले ये भी अच्छी बात है, तो आप भी उसी खजाने से मांगे, उसी रब से मांगे जिसने उसको अता किया है। तो उससे जो है वो हसद नहीं फिर वो होता, ये हसद नहीं होता। तो उसके लिए बात दुआ करें मोमिन को, जब बंदा देखे कि दुआ के अल्लाह पाक उसको उस नेमत से फायदा उठाने की तौफीक दे, उसके शर से उसको बचाए। तो ये मैं बता रहा, हसद में तीन चीजें होती है कि उसको क्यों नेमत मिली, दूसरा उससे नेमत खत्म हो जाए, तीसरा वो मुझे मिल जाए तो उसकी क्यों आपको मिले, ये भी जुर्म है। आप कहें अल्लाह पाक मुझे अपने पास से दे, इसको भी और नवाज, उसकी अपने उसका अपना हिस्सा है, आपका उससे कोई ताल्लुक ही नहीं। तो ये जो आपने पूछा कि कभी ना चाहते हुए भी हसद है, वो एक हसद का वसवसा होता है, हसद नहीं होता, वो ख्याल होता है। जैसे अंदर बंदे के भाई किसी की नेमत देखी तो बंदे को ये एक चीज के भाई इसको क्यों मिली, या इस तरह, तो एक हसद का वसवसा होता है, एक हसद होता है। वसवसा तो ये है बंदे के इख्तियार में नहीं होता। तो जो आपने लिखा ना, तो हसद के दो किस्में होगी ना, एक इख्तियारी एक गैर इख्तियारी। तो इख्तियारी हसद पे तो आप मुजरिम है, और गैर इख्तियारी के ये है कि भाई हसद का ख्याल आ गया इसको क्यों मिला है ये वगैरह, तो उसमें बंदा गुनाहगार नहीं है। बस उस पर अमल ना करे, उसको इरादतन हसद ना बनाए, बल्कि ये सोचे अपनी अकल से काम ले कि इसकी जिंदगी मुख्तलिफ है, मेरी मुख्तलिफ है, इसकी किस्मत मुख्तलिफ है, इसकी कब्र मुख्तलिफ है, इसकी जन्नत में उसकी अपनी जगह है, इसका रब है, वो उसको जो दे ना दे उसकी मर्जी, मेरा क्या। मैं तो अल्लाह पाक से खुद मांगू कि अल्लाह पाक मुझे भी अता फरमा और ज्यादा अता फरमा, तो इसमें कोई हर्ज नहीं। तो ये चीज है। इस क्वेश्चन उर्दू फ्रॉम फेसबुक। एक और सवाल, अल्लाह का कुरब कैसे हासिल किया जाए, और जब हम अल्लाह की इबादत करते हुए दुनियावी ख्याल आ जाए तो उसे कैसे बचें? हाँ, अल्लाह का कुर्ब कैसे हासिल करें। कुर्ब देखे दो चीजें, करीब किस, करीब किसको कहते हैं। अब मैं कहूं ये हाथ है तो ये इस हाथ के करीब है, तो करीब एक तो होता है जिस्म, अल्लाह जिस्म से तो है पाक, जिस्म से अल्लाह पाक है, तो जिस्मानी कुर्ब का तो सवाल ही नहीं। दूसरा कुर्ब कौन सा होता है, भाई इस बंदे में भी, ये बंदा भी, ये जो सिफत है इस बंदे में ये उस तरह की है, ये अपने बाप की तरह की सिफात है इसमें, ये अपने उस्ताज की तरह सिफात है। अब हम कहते थे हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला में जो रहम पाया जाता है, नबी अलैहिस्सलाम की रहमत का फैज है, हजरत उमर में जो अदल पाया जाता है वो आप अलैहिस्सलाम के अदल का फैज है, हजरत अली करम अल्लाह वजहुल करीम के जो इल्म पाया वो नबी अलैहिस्सलाम के इल्म का फैज है। तो हम ये कहते हैं भाई हजरत इमाम हुसैन भी हजरत अली के इल्म की तस्वीर थे, उनकी शजाअत। तो एक कुर्ब ये होता है सिफात वाला, आदतों वाला, और एक होता है जिस्मानी, वो तो हो नहीं था, अल्लाह पाक जिस्म नहीं। तो अल्लाह से कुर्ब हासिल करना जो आपने पूछा है, वो ये दूसरे किस्म का हो सकता है कि अल्लाह पाक जिस तरह की सिफात उसमें है उन सिफतों की नकल करना, तो फिर आप और अल्लाह पाक की वो सिफात जो है, मिसाल के तौर पर अल्लाह पाक सखी है, तो जब आप भी बुखल खत्म करके आप अपने अंदर सखावत ले आएंगे, तो अल्लाह पाक की सिफत तो उसकी सिफात उसकी जाती है, हम तो उसकी यानी मुशाबत या उस तरह इख्तियार नहीं कर सकते पूरी तरीके से कभी भी, लेकिन अपने हसीयत के मुताबिक जिस तरह अल्लाह पाक सुनता है हम भी सुनते हैं, लेकिन जो है हमारा सुनना और है उसका सुनना और। तो अल्लाह पाक के कुर्ब आपने पूछा,
तो अल्लाह पाक सखी है, तो आप भी अपने अंदर सखावत पैदा करें। अल्लाह पाक में सिफत हया है, जब आपने भी हया होगी तो आप अल्लाह पाक के करीब हो गए सिफाती तौर पर, कि अल्लाह पाक भी हया फरमाता है, आप भी हया कर रहे हैं। अल्लाह पाक भी सखी है, आप भी सखी हैं। अल्लाह पाक भी आदिल है, आप भी अदल ले आए अपने अंदर। अल्लाह पाक देता है, आप भी देने वाले बन जाए। वो रज़ाक है, आप भी दूसरों को देने वाले बन जाए। वो माफ़ी देता है, आप भी माफ़ करने वाले बन जाए। वो सजा देने में जल्दी नहीं करता, वो हिल्म है उसमें, बर्दाश्त है। तो जब आप में भी आ जाए, तो आप में जब ये सिफतें आ जाएगी जो अल्लाह पाक की सिफात का ही अक्स है, तो आपको अल्लाह पाक का कुर्ब ये बंदे को मिलना शुरू हो जाता है। फिर जितनी कर ले, अल्लाह पाक माबूद है यानी वो इबादत के लायक है, तो जब इबादत के लायक है तो आप जब फिर इबादत करना शुरू कर देते हैं, आप इबादत करने के लायक है, अल्लाह पाक इबादत के लायक है, यानी वो माबूद है, वो उसकी वो तो इबादत उसका हक है, वो इबादत के लायक है, आप इबादत करने के लायक हैं। यानी मैं इबादत करा नहीं सकता, लायक नहीं हूं, मैं खुद अपने आप को पैदा नहीं किया, मेरे अंदर कमियां हैं, मेरे अंदर कोताहियां, मेरा इल्म महदूद है, मेरे पास कुछ है ही नहीं, दूसरों को मैं क्या दूंगा, खुद जिंदगी नहीं दिया अपने, तो मैं तो इबादत के लायक नहीं, मैं इबादत करने के लायक हूँ, कि मेरे में कमियां हैं, मैं उस जात की करूं जिसमें वो कोई कमी नहीं। तो अल्लाह माबूद है, अल्लाह इबादत के लायक है, मैं इबादत करने के लायक हूँ, मुझे पैदा ही इस लायक किया गया है। जब मैं ये करूँगा, अल्लाह रज़ाक है, मैं भी रिस्क दूंगा, अल्लाह वहाब है, तोहफे देता है, मैं भी दूसरों को हदिया दिया करूँगा, अल्लाह पाक माफ़ी है, माफ़ करने वाला है, मैं भी माफ़, अल्लाह पाक रशीद है, रहनुमाई फरमाता है, हादी है, मैं भी दूसरों की रहनुमाई करूं, अल्लाह पाक अच्छाई का हुक्म देता है, मैं भी अच्छाई का हुक्म दूं, अल्लाह पाक हर शय तरतीब से कर रहा है, मैं भी तरतीब से करूं, अल्लाह पाक को खूबसूरती पसंद है, मैं भी हर चीज़ को सलीके से रखूं, बर्तन सलीके से रखूं, बिस्तर सलीके से रखूं, कपड़े सलीके से पहनूं, चीज़ों को तरतीब से रखूं। अल्लाह पाक पाक है, सुबहान है हर ऐब से, तो मैं भी अपने आप को पाक रखने की कोशिश करूं। तो अब आपको समझ आ गई कि अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल करने का क्या तरीका। अब फिर करें क्या, कैसे करें? उसका जो आसान तरीका, नबी अलैहिस्सलाम खुद उस पूरी जिंदगी और आपकी जिंदगी जो है वो अल्लाह के यानी कुर्ब में डूबी हुई है, तो उनको देख लूं, तो उनमें मुझे वो अखलाक नजर आएंगे, वो सिफात नजर आएंगी, मैंने सिर्फ नकल करनी है। और दूसरा जो है ये जो तरीका मुहम्मदिया, ये तज़किया नफ्स और यानी ये जो कोर्स है, इसमें भी यही अल्लाह का कुर्ब भी सिखाया जाता है। मसलन ज़ुबान की इस्लाह, ज़ुबान से झूठ निकल जाए, सच आ जाए, ज़ुबान से जो है गाली निकल जाए, हया आ जाए वगैरह वगैरह, और गीबत निकल जाए, खैरखाही आ जाए। तो ये तो हो गया अल्लाह का कुर्ब। अब अगर इसके बरअक्स बंदा इख्तियार करेगा, मिसाल के तौर पर वो झूठ इख्तियार करेगा, बेहयाई, बुखल, ये किसकी सिफते हैं? ये शैतान की सिफते हैं, तो इसको फिर शैतान का कुर्ब मिल जाएगा। तो सारा दीन इस्लाम है ही ये कि अल्लाह जल्ला मजदहू की हम बंदे हैं, उसकी तरह सिफात की जो अल्लाह पाक की हैं, उनका जो इक्तज़ा है, उनका जो हक बनता है, हम उनकी नकल करें, हम उसका फैज़ लें, और उनका फैज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है, उस उसी को फिर अखलाक मुहम्मदिया कहते हैं, सिफात मुहम्मदिया कहते हैं, आदात मुहम्मदिया, सुन्नत मुहम्मदिया, तरीका मुहम्मदिया, तो ये बंदे को मिल जाता है। तो दूसरा क्या था इनका? दो थे ना, एक तो ये था अल्लाह का कुर्ब, और जब हम अल्लाह की इबादत करते हैं, इबादत करते हुए दुनियावी ख्याल आ जाए तो उसे कैसे बचें? देखिए, ख्यालात आ जाने की दो किस्में हैं। एक तो इख्तियारी है, अपनी मर्जी से, उससे यानी इबादत में खलल आता है,
गैर इख्तियारी ख्याल आ जाए तो उसमें जो है बंदे की इबादत में खलल नहीं आता, बल्कि उसको क्या चाहिए कि उसको सिर्फ ये चाहिए कि वो हजूरी में, हजूरी का माना क्या, अल्लाह के दरबार में अपने ख्याल को हाल, ख्याल भी जिस तरह बंदा मस्जिद में जाता है, चलते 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 आप काबा शरीफ में पहुंचते हैं, इस तरह ख्याल भी चलता है, तो ख्याल को अल्लाह के पास पहुंचा दें। ख्याल को अल्लाह के पास ले जाने को हजूरी कहते हैं, अपने ख्याल को, मतलब दुनियावी ख्याल आ गया, वो आप दुनिया के पास है ना, गाड़ी के पास है, खाने के पास है, तो उधर से हटा के उसको अल्लाह के पास ले जाके, मैं अल्लाह के साथ, अल्लाह मेरे साथ है, अल्लाह पाक मुझे देख रहा है, अल्लाह पाक सुन रहा है, अल्लाह पाक हई है, अल्लाह पाक के मैं मदद मांग रहा हूँ। या फिर वो जो दुनिया की चीज बंदे ख्याल आ रहा है तो उस दुनिया की चीज के ख्याल को भी दुआ में मुंतकिल कर दे। मसलन आपको ख्याल आ गया बच्चों का, तो आप ख्याल इधर ले आए कि या अल्लाह मेरे बच्चों को नेक बना, उसको दुआ में बदल दे। आपको ख्याल आ गया गाड़ी का, या अल्लाह मुझे अच्छी गाड़ी अता फरमा, उसके उसके शर से महफूज फरमा। आपको ख्याल आ गया लोगों का, जो तो मतलब है कि या तो वो दुआ बना ले उसको, उस ख्याल को, फिर भी वो अल्लाह की तरफ चला जाएगा, या वैसे अल्लाह की हजूरी में ले आए तो वो अल्लाह की तरफ चला जाएगा। क्वेश्चन ऑन फेसबुक फ्रॉम अहमद कबीर। सलाम सरकार, नमाज और मराकबा में जब हजूरी यानी अल्लाह मेरे साथ है, मुझे देख रहा है, सुन रहा है, को कायम करने की कोशिश करता हूँ तो तसव्वुर शेख ही गालिब होता है, क्या यह इस्तिग़फ़ार के किसी दर्जे में शामिल है? इसके बारे में हिदायत फरमाएं। हाँ जी, क्योंकि देखें जिन लोगों को से आपको अल्लाह के लिए मोहब्बत है, वो भी अल्लाह की मोहब्बत में और अल्लाह की हजूरी में ही शामिल है। अब मिसाल के तौर पर हजूर अलैहिस्सलाम से हमारा क्या ताल्लुक है? हमारा जाती तो ताल्लुक नहीं है, हमारा ताल्लुक तो उनसे है कि वो अल्लाह के रसूल और अल्लाह के नबी हैं, वो अल्लाह के लिए हम उनसे मोहब्बत करते हैं कि वो उन्होंने हमारे अल्लाह की तरफ रहनुमाई की। और तो अब जो है हुजूर अलैहिस्सलाम से आप जब मोहब्बत करते हैं अल्लाह, तो उनकी मोहब्बत भी अल्लाह की मोहब्बत गिनी जाएगी। तो वो जो यानी इसी तरह जो किसी नेक बंदे से, बंदे का मुर्शिद है, उस्ताद है, उसकी मोहब्बत भी वो अल्लाह के लिए आप उससे करते हैं, वो भी अल्लाह की मोहब्बत ही गिनी जाती है। तो अगर नमाज में, इबादत में नबी अलैहिस्सलाम का ख्याल आना, नेक लोगों का ख्याल आना, ये कोई जो है यानी इसमें हर्ज नहीं, और उसमें जो है हर्ज भी नहीं, बल्कि नमाज और ज़्यादा अच्छी उसकी हो जाएगी। लेकिन माबूद तो वो नहीं है, तो उनका तो ख्याल आएगा कि वो भी इबादत का ही कहते हैं, वो किस तरह इबादत करते हैं। मसलन आप खुद नहीं सोचते कि क्या नमाज इबादत है, और नमाज में हम नबी अलैहिस्सलाम के कितनी मरतबा नाम मुबारक इसमें पाक आता है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद। तो ख्याल तो उधर जानते, नमाज इससे कमाल में जाती है, कोई नुकसान में नहीं जाती। और इसी तरह नेक लोगों का ख्याल आना, वो तो खुसूस सूरह फातिहा कह रही है, ख्याल लेके आओ, इहदिनस सिरात अल-मुस्तकीम सिरात अल-लज़ीन अनअमत अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पर या अल्लाह चला के जो तेरे इनाम याफ्ता है। इनाम याफ्ता कौन है? अंबिया, औलिया, सिद्दीकीन, शुहादा, सालिहीन। तो अगर उस बंदे के यानी किसी नेक बंदे का, किसी अपने मुर्शिद का जो इनाम याफ्ता में शामिल है, तो वो ख्याल आता है, तो यही कि या अल्लाह मुझे भी इनके रास्ते पर चला, इस गर्ज से ख्याल आए तो इबादत और ज्यादा इंशाल्लाह उसमें कमाल आएगा। तो ये तो सूरत फातिहा में नमाज में खुद चीज जो है यानी वाज़ेह है। इट्स अ क्वेश्चन इन इंग्लिश फ्रॉम मुज़फ़्फ़र इकबाल। विल माय फर्स्ट ब्रेक इफ आई गेट दीस थ्री थिंग्स, वन एन इंजेक्शन, टू इंसुलिन, और थ्री ग्लूकोज? No, according to the majority opinion of the Hanafi, according to the Hanafi fiqh, the fast does not break with injection, no matter you take insulin or actually glucose. Or anything. Question from Talahat.
Mahmoud on Facebook. Assalamu alaikum. How can one increase their ability to learn what they read? For example, when they're trying to memorize the Quran and du'as. The ability to memorize du'as and Quran, how does the ability increase? Firstly, one should know that the practice makes the ability. The more you memorize, the more the memory gets trained. One is this thing. Second is a person should do dua to Allah subhanahu wa ta'ala, and by the name of Allah, Ya Hafizu, Ya Hafizu. Recite this few times and ask Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, your name is Hafiz, your name is Hafiz. By the blessing of this name, grant me strong memory as well. Thirdly, if a person wants to restore, or you may say store something in the mind and in the memory, the best thing is do it when the memory is not tired, the mind is not tired. So if you want to learn du'as or Quran, the best time to do that is when you wake up after a long sleep, like 6 hours, 7 hours wudu. At that time it will settle more easily, and then doing the other is practice and repetition. So isse jo hai inshallah sani ho jayegi. And also what helps is that have you ever thought that the Quran is memorized by the student, the teacher does not memorize, but why always majority they learn or they do hifaz through teachers? Why is the memorizer is the student, not the teacher? The thing is that if you memorize yourself only and you are reading to yourself, that will be weak. So the other technique is recite it to someone, read it loud out to someone. That will also make it strong. So let's say you have a verse or you have a dua, you have learned it good and well, now recite it to someone. And then fifthly, make it a regular practice to do that dua at that particular time. So that will inshallah help you. It's a question from YouTube from a person. Beshak Allah rizq dene wala hai, lekin maal ki mohabbat ko kaise hum khatam kare? Allah jalla majduhu rizq dene wala hai, aur maal ki mohabbat ko banda kaise hata. Dekhe, mohabbat jo hai wo kisi cheez ki bhi jo kam hoti hai ya zyada hoti hai, वो तब होती है कि जब उससे आला चीज़, मिसाल के तौर पर एक बंदा रिश्ता तलाश कर रहा है, तो वो कई जो देखता है, मैं इस लड़की से रिश्ता करूँ, मैं उस पे वो जेन बनाता है, नहीं मैं इससे नहीं, मैं उससे करना है वगैरह वगैरह, उससे ज़्यादा खूबसूरत देखता है, तो वो पहले जिसको मोहब्बत हो रही होती है वो दूसरी तरफ जो है वो जान हो जाता है गाड़ियाँ. तो मतलब ये है कि आला से आला जब कोई चीज़ आती है तो वो दूसरी मोहब्बत जो है वो मद्दम पड़ जाती है. तो माल की मोहब्बत जो है ये बंदे में है, तो जब वो इसलिए है कि भाई उसके कल्ब में और कोई मोहब्बत गालिब नहीं, लेकिन जब ये अल्लाह जल्ल मजदूहू की मोहब्बत जो माल देने वाला है, नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और आला माल की मोहब्बत जो है वो हासिल होगी इसको, तो इसकी कम हो जाएगी. अब ये भी नहीं है कि वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए. मोहब्बत तो बंदे के अंदर किसी दर्जे में होनी चाहिए कि बाप वो वही मोहब्बत जो है वो आखरत में जो रिज्क मिलेगा, दुनिया में जो हलाल रिज्क है, इसकी मोहब्बत होना, हलाल की मोहब्बत होना, ये तो अच्छी चीज़ है. यही सवाल सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम से उनके सहाबा ने किया कि ऐ नबी अल्लाह, कि आप तो फरमाते हैं अल्लाह से मोहब्बत करो और आखरत से मोहब्बत करो, और हमारा जो है, हमारी जो दिल में जो है ये दुनिया की और पैसे की ये मोहब्बत है, तो कैसे हम करें? हमें तो जो आपने सवाल किया है, तो ईसा अलैहि सलाम ने फरमाया कि जब तुम्हें माल से मोहब्बत है और मैं कह रहा हूँ तुम आखरत से मोहब्बत करो
और तुम्हारा दिल जो है वो माल में लटका अटका रहता है, उधर नहीं रहता अल्लाह की तरफ, तो उसका एक हाल तो ये है भी है, आपने फरमाया कि तुम उस माल को भी उस तरफ अल्लाह की तरफ और आखिरत की तरफ बेच दिया करो, यानी अल्लाह की राह में खर्च किया करो। तो जब माल उधर चला जाएगा, माल से तो आपको मोहब्बत है तो आपका दिल भी माल में है, और माल अब अल्लाह के पास पहुंच गया तो अब जो है आखिरत में पहुंच गया, अब आपका दिल भी उधर पहुंच जाएगा। इसी तरह जो है सहाबा इकराम रिजवान अजमाइन ने, क्योंकि इस दीन पर और इस्लाम पर नबी अलैहिस्सलाम के लिए माल खर्च किया, कुर्बानियां दी, तो उनके नज़दीक इसकी बहुत ज़्यादा कदर थी। हम जिस चीज़ पे खर्च करते हैं उसकी कदर हमारे दिलों में भी होती है। अब देखिए गाड़ी नई लेता है तो उसमें अगर कोई लकीर खींचता है या कोई इस तरह के उसको पत्थर से या किसी चीज़ से बच्चा भी अपना, तो बंदे को लगता है कि मेरे दिल पे खींची गई है। वो चीज़ टूटती है, बंदे कोई कीमती चीज़ लेता है, कोई टेलीफोन लिया है, मोबाइल फ़ोन लिया है, या कोई इस तरह की कोई चीज़ जिसको उसको पसंद है ज़्यादा, वो जब गिरता है तो कितनी बंदे को लगता है मेरा दिल टूट रहा है। तो यानी हमने जिस चीज़ पर खर्च करेंगे अपना माल जान वक्त वगैरह, तो उसकी कदर हमारे दिल में आएगी। तो एक तरीका यानी आपने जो फरमाया मेरी माल की मोहब्बत से अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने का तरीका यह है कि अल्लाह के बंदों पर अल्लाह के लिए और अल्लाह के दीन पर अल्लाह के लिए खर्च किया जाए, तो फिर वो ये तो माल जो है फिर वो फ़ायदा देगा। अल्लाह पाक ने माल को बुरा नहीं कहा, कुरान जी ने फरमाया इन्नहु लिहुब्बिल खैर खैर, इससे तो बहुत बड़ी भलाई है, बंदा यानी जन्नतें और अल्लाह का कुर्ब हासिल कर सकता है। बुराई बंदे में है, माल में नहीं। इसको तो अल्लाह पाक ने फरमाया आजमाइश इससे कर रहा है अल्लाह पाक, लेकिन ये कि भी शर उसमें है। अब इसी माल के जरिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने हजरत उस्मान गनी ने जन्नतें हासिल की, और इसी माल के लिए यजीद ने और फिरौन ने और नमरूद ने दोज़खें खरीदी। तो अब कसूर माल का नहीं है, कसूर बंदे का है। तो आप करोड़ भले करोड़पति अरबपति बने, लेकिन उसको अल्लाह के कुर्ब का जरिया बनाएंगे तो वो फायदा है, नफा ही नफा देगा। ठीक है फिर, سبحان ربي العلي العال الوهاب اللهم لك الحمد كما أنت أهله وصل على سيدنا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة يا رب العالمين يا رحم الراحمين تماري عبادات تسبيحات ركوع سجود روضة قيام ترابي صدقات خيرات इबादत जितनी भी मुसलमान जिन व इंस और तुम तमाम मखलूक कर रही है, रब्बल आलमीन सबको अपनी बारगाह में अपने फजल व करम से कबूल फरमा, हमारी कमी कोताहियों को माफ़ फरमा, फजल व एहसान वाला मामला फरमा, बीमारों को शिफा नसीब फरमा, हाजतमंदों की हाजतें पूरी फरमा, परेशान हाल की परेशानियों को दूर फरमा। जो इस रमज़ान में भी भूखे प्यासे रोज़े रख रहे हैं, इफ्तारियां कर रहे हैं और उसके पास इफ्तारी करने के लिए खाना नहीं, या रब्बल आलमीन ऐसे लोगों ने जो इखलास के साथ रोज़े रखे हैं, हम गुनाहगारों के भी यह कबूल फरमा और हमें दूसरों की मदद और नुसरत करने वाला बना अपनी हसीयत के मुताबिक। या अरहमर रहीमीन, हम मग़फ़रत तलब करते हैं, हमें ना माफ़ी का पता है, ना इस्तग़फ़ार का पता है और ना तौबा का पता है। या अरहमर रहीमीन, टूटे फूटे अल्फाज से जो मांगते हैं तू तो सब कुछ जानता है, तू अपने फ़ज़्ल व करम और अपनी शान के लायक हमें नसीब फरमा। या अरहमर रहीमीन, तेरी मग़फ़रत तलब करते हैं उन गुनाहों से जो हमसे हो चुके, उनके शर से, उनकी नहूसतों से हमारी हिफाजत फरमा, आइंदा नेक अमाल की तौफीक अता फरमा, हमारी नेकी को, तकवा को, जहद को और अपनी मोहब्बत को या रब्बल उसमें इजाफा फरमा, ईमान में इजाफा फरमा, इल्म नाफे नसीब फरमा। मुसलमान जो परेशान हैं इन दिनों में भी और पूरे दुनिया में, फ़लस्तीन और इराक और शाम और यमन और कश्मीर में और चीन में, वियतनाम में और भी जहां मुसलमान मज़लूम हैं, सब मज़लूमों की बल्कि मदद फरमा, नुसरत फरमा।
या अरहमर रहीमीन, अपने फजल व करम व एहसान से इस वबा से जो लोग शहीद हो गए उनके दर्जात बुलंद फरमा। दुआ हम जो जिंदा है हमें इबरत हासिल करने की और अपनी जिंदगी को दुरुस्त करने की, अपने अमाल को दुरुस्त करने की तौफीक अता फरमा। इन लोगों के कारोबार बंद हुए हैं, मेहनत मजदूरी नहीं कर, या रब्बुल आलमीन उनके रिस्क में बरकत अता फरमा, दोबारा आसानी पैदा फरमा, कारोबारों में, मुलाजमतों में, रिस्क में, मजदूरों की मजदूरी में, काश्तकारों की काश्तकारी में या रब्बुल आलमीन बरकत अता फरमा। हमारे गुनाहों को, हमारी गलतियों को, हमारी लफ्जों को माफ़ फरमा। वाफ़ु अन्ना, वाफ़ु अन्ना, वाफ़िर लना वरहमना वली वालिदैना वली मशाकिना वली जमीउल मोमिनीना वल मोमिनात। या अरहमर रहीमीन, वालिदैन जिनके जिंदा हैं वो लंबी जिंदगियां, सेहत जिस्मानी रूहानी नफसानी के साथ नफसियाती के तौर पर उनको लंबी जिंदगियां अता फरमा। हमें उन खिदमत में रहने की तौफीक अता फरमा जिनके वफात पा चुके, उनकी मगफरत बख्शा और उनके दर्जात बुलंद फरमा। हमारे मशाइख जिन्होंने हमें उस्ताद सातदा जिन्होंने तालीम दी उनके दर्जात बुलंद फरमा। खास तौर पर सैयदना अब्दुल अजीज दब्बाब रहमतुल्लाह था जिनसे मैंने बहुत सारी तालीमात और फ़ुयूज़ात और उलूम हासिल किए। या रब्बुल आलमीन उनके दर्जात बुलंद फरमा। दूसरे तमाम औलिया सुलहा के तमाम सिलसिलों के बुजुर्गों के दर्जात बुलंद फरमा। तमाम अम्बिया औलिया सिद्दीकीन शुहदा सालीन दुनिया आखरत में उनका फैज़ और उनकी शफात, खासतौर पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम की शफात नसीब फरमा। फ़ज़्ल व करम एहसान वाला मामला करो। وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين।